Assalamualaikum. Good morning students. Welcome to MCPS online classes. जो लास्ट टाइम हम लोगों ने वॉवल्स A, E, I, O, U पढ़ चुके थे, आज हम पढ़ेंगे साउंड्स। तो वॉवल सबसे पहले कौन सा आता है? ए का साउंड क्या होगा? ए। देन ई का साउंड ए, एंड देन आई का साउंड ई, एंड देन ओ का साउंड ओ, एंड यू का साउंड होता है अ। लेट्स स्टार्ट। सबसे पहले कौन सा वॉवल आता है? ए के हम साउंड्स पढ़ेंगे, 2 लेटर वर्ड्स। ओके, सबसे पहले ए लेटर। अपनी नोटबुक लेके बैठिए। नोटबुक में सबसे पहले लिखिए ए साउंड के लिए 2 लेटर वर्ड्स। सबसे पहले ए बनाएंगे, स्मॉल ए, एंड देन एम। ये दोनों वर्ड्स मिला के क्या बना? ए एम एम। ए का साउंड क्या होता है? ए। एम का एम, तो एम बना। एंड देन एम के बाद अगेन ए साउंड पे करेंगे। सबसे पहले वापस ए बनाएंगे, एंड देन एन। लोग पास बनाएंगे। एन क्या बनाइए? एंड देन एंड देन आप अगेन ए बनाएंगे, और उसके पास में स्मॉल टी। क्या बना? ए टी, एट। एम एन एट। ये आप लोगों को 2 लेटर वर्ड्स एकदम पास में लिखना है, अटैच करके। एक बार वापस रिपीट करिए, एम एन एट। इनको एकदम करीब में बनाना है। ओके, ये 2 लेटर वर्ड्स अपने घर पर याद करना अच्छे से और नोटबुक में करेगा। ओके, थैंक यू, हैव अ नाइस डे।